भ्रष्टाचाराने माखलेल्या काँग्रेसची अवस्था या देशात आता बिकट होत चालली असून लोकांनी भाजपला साथ देण्याचे निश्चित केले असून पुणेकरांनी देशात राज्यात जशी भाजपला साथ दिली तशी आता महापालिकेतही द्यावी असे आवाहन केंद्रीय मंत्री व्यंकय्या नायडू यांनी केलंय पुण्यात पालिका निवडणुकांच्या प्रचारासाठी भाजपने आता केंद्रीय मंत्र्यांची फौज उतरवली आहे त्याचाच एक भाग म्हणून घोरपडी पेठमध्ये नायडू यांची सभा घेण्यात आली होती यावेळी शहराध्यक्ष योगेश गोगावले खासदार अनिल शिरोळे संजय काकडे राज्यमंत्री दिलीप कांबळे आणि नागरिक उपस्थित होते या सरकारने पुण्यासह पिंपरी चिंचवडला स्मार्ट सिटीमध्ये घेतले आहे या दोन्ही शहराचा विकास करण्यात भाजप सरकार कटिबद्ध आहे तर दुसरीकडे काँग्रेस सरकार हे नोटबंदीवरून भाजपला टार्गेट करत आहे पण हा काळा पैसा या नोटबंदीमुळे सरकारकडे आल्याने काँग्रेसवाल्यांचे पित्त खवळले असून या निवडणुकीत त्यांना अडचणीला सामोरे जावे लागत आहे त्यामुळे ते नोटबंदीवरून भाजपाला नावे ठेवत आहेत मेट्रो नदी स्वच्छता सांडपाणी यासाठी केंद्र सरकारने निधी उपलब्ध करून दिला आहे जर पुणेकरांनी महापालिकेतही भाजपला बहुमत दिल्यास विकास कामांना अडथळा येणार नाही शिवाय ही, शिवा ही कामे पूर्ण केली जातील असं देखील व्यंकय्या नायडू यांनी यावेळी सांगितलं काम वाले नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व और देवेंद्र जी का नेतृत्व कोर्थन ऐसा नगर सेवक चाहिए आमदार खासदार और नगर सेवक सब मिलके जोरदार काम करे ऐसा व्यवस्था हमको होना चाहिए इसलिए मित्रों देश भर में अभी आपने देखा होगा अभी अभी इंडिया टुडे का सर्वे आया ये नोट बदली के बाद में लोग कहने लगे चुनाव आने देव लोग दिखाएंगे अरे उसके बाद ही महाराष्ट्र में स्थानीय चुनाव हुआ बीजेपी जीत गए राज्य हमारा जन्म तक का अधिकार है हमारा हाथ में होना चाहिए कौन है मोड़ी आके हाथ से छीन लिया हमारा हाथ से ये तरीका है मगर कांग्रेस पार्टी देश में कमजोर हो रहे है। वो पुराना कांग्रेस आज का कांग्रेस में बहुत परिवर्तन है वही भी चौहान कांग्रेस वसंत दादा पाटिल कांग्रेस वो अलग कांग्रेस था आज का जो कांग्रेस है ना ये अलग है वो कामराज कांग्रेस नहीं तो सरदार पटेल कांग्रेस वो तो का, कांग पुराना कांग्रेस था अभी जो कांग्रेस है ना इनका नाम है कांग्रेस आई जनता के लिए नहीं सबके लिए सही है कांग्रेस आई कांग्रेस इसलिए कांग्रेस कमजोर हो रहे है देश में अभी कांग्रेस पार्टी एक स्टेट से दूसरी स्टेट में हो रहे रहे सभी कांग्रेस रहे कांग्रेस नेता छोड़ के बाहर जा आपका देशमुख ने इस्तीफा दिया शुरू शुरू में ही पहले दिन से चलाने लगे वापस लाओ वापस लाओ मैं एक दिन खड़े होकर कहा मैं पार्लियामेंट अफेयर मंत्री था मैंने कहा आप लोगों ने कहा रखा बताइए जरूर वापस लाएंगे उन्हीं के राज्य में ना कालाधन पूरा हमारे राज्य में कोई काला धन को कोई क्योंकि सवारी नहीं है और उसके बाद ये कहने लगे मोदी ने सूट पहना क्या सूट नहीं पहन सकते क्या तुम्हारा पिताजी तुम्हारा ग्रांड फादर वही सूट पहन सकते क्या? बाकी लोग कोई के किसी ने सूट दिए तो सूट एक दिन पहना कितना ईर्ष्या कितना आक्रोश कितना जलसी है इन लोगों के मन में देख लीजिए कोई गरीब व्यक्ति सूट पहना कोई भयंकर पाप है क्या केवल सूट पहनना आपका परिवार का है क्या राज करना केवल आपका परिवार का है क्या जितना राज इतना दिन जनता ने आपको मौका दिया अपने जनता को धोखा दिया है धोखाबाजी पर आगे मोदी जी का जालू है। और एक दिन आके करने लगे मोड़ी अंबानी अदानी हाय हाय अदानी अंबानी मोड़ी हाय हाय मैं कड़े होकर कहा अरे अदानी अंबानी आपका मेहरबानी है ऐसा कहा मैंने